If you have any doubt, you can ask. How to find necessary and sufficient condition. So that was your Lagrange's function. Through Lagrange's function, we can find necessary condition and then we can find sufficient condition. So there were two cases. Point will be point of maxima, point will be point of minima. So kya tha apna? At the stationary point, we check the principal minors of orders n minus, last n minus m orders. तो लास्ट प्रॉब्लम आपने की थी तो उस समय डेल्टा 3 एंड डेल्टा 4 कैलकुलेट किए थे. प्रॉब्लम अगर आप लोगों ने नहीं देखी लेक्चर में तो देखिएगा एक बार उसे. ठीक, उसके बाद फिर सम मोर प्रॉब्लम से आप अपने आप ट्राई कर सकते हैं इन द सेम वे जैसे हमने प्रॉब्लम कराई है आपको. 832 पेज पर है, 2710 पेज 833. आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड द बुक पार्ट ऑफ दिस पोर्शन. एनएलपीपी मिल गया था आप लोगों को ग्रुप में, मैंने शेयर किया था एनएलपीपी का पोर्शन. यस सर, मिल गया. 2718 और 2715 एक फोर प्रॉब्लम्स है 2711. इनमें से आप एटलीस्ट टू प्रॉब्लम्स तो कर ही लीजिएगा अपने आप, क्योंकि अनसॉल्व प्रॉब्लम्स है तो थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस हो जाएगी हाउ टू सॉल्व एनएलपीपी. ठीक है, अगर एग्जाम ऑफलाइन हुआ तो फिर करना आना चाहिए आपको. So next topic we have unconstant optimization problem. Two methods we have discussed, graphical method and Lagrange's method, Lagrange multiply method. Now next we have unconstant optimization problem. Unconstant optimization problem. इसमें जैब में एलएलपीपी तो आती नहीं है आपकी शायद? नो सर, गेट में आता है वो एमएससी और गेट में एलपीपी. लास्ट संडे गेट का पेपर था, उसमें प्रॉब्लम थी एलपीपी की. चलिए अनकॉन्स्टेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम, इसको दिस पोर्शन आई हैव टेकन फ्रॉम डिफरेंट बुक, क्योंकि आपकी इस बुक में नहीं था कांति स्वरूप में. तो दिस पोर्शन वी हैव टेकन फ्रॉम डिफरेंट बुक, दैट इज योर अपर्णा मेहरा. अपर्णा मेहरा की बुक है, अपर्णा मेहरा. आपको जो मैंने सिलेबस शेयर किया था उसमें दिस आई हैव मेंशन द रेफरेंस ऑफ दिस बुक. सो दिस पोर्शन आई एम टेकिंग फ्रॉम देयर. तो हियर वी हैव टू मेथड्स अनकॉन्स्टेंट ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के लिए. One is steepest descent method, second is Newton method. So first method is unconstant means what? Only the objective function is given to you. No constant is given. That is unconstant. So first method is the steepest descent method. The steepest descent method. Or you can say gradient method, because I will be using the concept of gradient. So it is simple method, simple algorithm is there, three step algorithm. Only one drawback is there. This is simple method. Only one drawback that its rate of convergence is very slow. This is a simple method. The only drawback you can say that it has slow convergence rate. It has slow convergence. Slow convergence se kya hota hai? Ki when you are moving towards the solution, so you have to use so many steps, so many iterations, है ना? जब आप start करेंगे किसी एक approximation solution से, तो when you will be moving towards the solution, तो you can say that your steps they are converging towards the solution. So when you want to reach the solution, तो
So you have to apply, you know, too many iterations. Okay, algorithm क्या होता है? You are applying iterations. तो जो हमारे iterations हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा होती है इसमें. To get the solution. So it has slow convergence. Order of convergence is 1. इसका order of convergence 1 है. जितना order of convergence हाई होता है उतना ही तेज आप solution के पास जाते हैं. This method is especially for unconstrained optimization problem. Concept यहाँ पर gradient का use होगा. I will recall you the advanced calculus concept जहाँ पे हमने आपको पढ़ाया कि gradient की direction क्या होती है. You know what is the direction of gradient? Delta f. Formula एक आपको अगर याद हो पढ़ाया था. DUF, directional derivative. इसका लग क्या है? Change in the value of f in the direction of u. इसका फॉर्मूला होता था मॉड ऑफ डेल एफ है ना मॉड ऑफ यू कॉस थीटा इन टर्म्स ऑफ ग्रेडियंट एफ. यू इज द यूनिट वेक्टर तो इट विल बिकम मॉड डेल एफ कॉस थीटा. ये आपका क्या होता था? इट इज द डायरेक्शनल डेरिवेटिव ऑफ अ फंक्शन एफ इन द डायरेक्शन ऑफ यू. डायरेक्शनल डेरिवेटिव का मतलब क्या होता है? चेंज इन द वैल्यू ऑफ एफ. सो नाउ दैट मीन्स इट डिपेंड्स ऑन द थीटा. Theta is the angle between, theta क्या होता है? Theta is the angle between u and delta f. अब you can see here कि where it will be maximum, where it will be minimum, where there will be no change. है ना? क्योंकि it depends on theta. What is the maximum value of cos theta? 1. At a point, theta is equal to 0. है ना? तो here we can see, अब यहाँ problem करते थे, कि f changes most rapidly in the direction of u. है ना? Theta zero पे क्या हो जाएगी इसकी maximum value? Cos theta one is when theta is zero. So this will be mod of del f when theta is zero and minus mod of del f when theta is equal to how much? Pi. है ना? Yes, sir. And it will be zero when theta is pi by 90. तो ये mod del f का मतलब क्या है? Largest change. सबसे ज्यादा जो function की value में change होगा वो कब होगा? When your function is moving in the direction of gradient. Minimum change कब होगा? Minimum value कब होगी? When it is moving in the opposite direction of u. अगर इधर u है तो del f should be here. So it is your smallest change. ना क्योंकि नेगेटिव में वैल्यू आ रही है स्मॉलेस्ट चेंज एंड नो चेंज व्हेन यू एंड डेल एफ आर ऑर्थोगोनल. अगर डेल एफ की डायरेक्शन यू के परपेंडिकुलर हो जाती है देयर विल नो चेंज इन द वैल्यू ऑफ एफ इफ यू आर मूविंग इन द डायरेक्शन ऑफ परपेंडिकुलर टू यू. है ना? ये कंसेप्ट याद है? बताइए एडवांस कैलकुलस में आप रिकॉल कर सकते हैं इसे. वहां पर ये पूरा चीज एक्सप्लेन है. दिस इज डायरेक्शनल डेरिवेटिव. तो इसी कंसेप्ट को हम यहाँ लगाएंगे बिकॉज आई वॉन्ट टू फाइंड द मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू. तो अगर हम मिनिमम वैल्यू कंसिडर करें तो आई वॉन्ट टू फाइंड कि वैन इट विल बी चेंजेस मोस्ट रैपिडली स्मॉलेस्ट चेंज क्या होगा? माइनस डेल एफ. है ना? ये क्या है? ये चेंज वैल्यू आएगी. इट इज द वैल्यू माइनस मॉड डेल एफ. सो हेयर I can write that. So the function decreases in the direction of minus del f. Gradient के negative अगर move करेंगे तो function decrease होता है ना through this concept. ये बताइए ये चीज clear है? कुछ याद आया नहीं? ये जो मैंने लिखा concept ये क्यों भाई? इसी के ऊपर बेस हमारा मेथड है. बोलिए. क्यों भाई मोहम्मद अदीब? यस सर, डायरेक्शनल डेरिवेटिव सर पढ़ा हुआ है एडवांस. तो इसमें क्या था? ये तीन डायरेक्शंस होती थी चेंज की, है ना? तो अगर मैं मिनिमम प्रॉब्लम लूंगा मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम
तो मिनिमाइजेशन है प्रॉब्लम में क्या चाहिए मुझे, आई नीड द स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ द फंक्शन. तो स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ द फंक्शन कहाँ मिलेगी, वेन यू विल बी मूविंग इन द डायरेक्शन ऑफ माइनस डेल एफ. अगर मैक्सिमाइजेशन की प्रॉब्लम है तो आई नीड मैक्सिमम वैल्यू, देन द फंक्शन इंक्रीजेस इन द डायरेक्शन ऑफ डेल एफ. ठीक है, तो अगर मैं मिनिमाइजेशन की प्रॉब्लम की बात करूँ तो योर फंक्शन इंक्रीजेस इन द डायरेक्शन ऑफ माइनस डेल एफ थ्रू दैट कंसेप्ट. सो यू कैन से टू मिनिमाइज, इफ आई एम कंसीडरिंग द मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम, सो टू मिनिमाइज अ फंक्शन व्हाट आई हैव टू मूव, आई लोकली है ना, हम लोकली बात करते हैं किसी पॉइंट के अराउंड, वी मूव इन द डायरेक्शन, वी मूव इन द डायरेक्शन ऑफ निगेटिव ग्रेडियंट. निगेटिव ग्रेडियंट की डायरेक्शन में हम मूव करेंगे. तो व्हाट वी हैव टू फाइंड, वी हैव टू फाइंड द डायरेक्शन ऑफ दिस निगेटिव ग्रेडियंट है ना. सो सपोज माय प्रॉब्लम इज, इफ आई एम कंसीडरिंग अ मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम, लेट द अनकॉन्स्ट्रेंट मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम, अनकॉन्स्ट्रेंट मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम, इसे मैं शॉर्ट में लिखूंगा UMP, अनकॉन्स्टेंट मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम इज, सपोज दिस इज अ प्रॉब्लम मिनिमाइज ऑफ x बिलोंग्स टू Rn fx कुछ फंक्शन गिवन है आपका नॉन लीनियर, तो आई वांट टू मिनिमाइज. अब यहाँ पर कॉन्स्टेंट नहीं है आपका कुछ भी, ओनली ऑब्जेक्टिव फंक्शन है. ठीक है, वेयर f has continuous first order partial derivatives. Why it is required? अगर first order partial derivatives होगा then only I can find gradient. क्योंकि gradient में क्या निकालना होता है, del f over del x. So it should has first order partial derivatives. On Rn, domain iska problem ka Rn hai aapka. Then the algorithm, algorithm simple hai. Step one, three steps hai isme. Step one, I will choose some point, initial point, some suppose x naught, hai na. ये एन नॉट को मैं टॉप पे लिख रहा हूँ, अपर स्क्रिप्ट लिख रहा हूँ, क्योंकि हम एक्स वन एक्स टू जो सब स्क्रिप्ट लिखते हैं दैट इज द पॉइंट्स ऑफ आर एन है ना, एक्स वन एक्स टू एक्स एन. तो अपर स्क्रिप्ट लिख दिया हमने अगर, तो इट इज द जीरो वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स इज द पॉइंट ऑफ आर एन. तो वैल्यू एट जीरो का मतलब इनिशियल वैल्यू अगर आपको मान लो गिविन है, गिविन होगी आपको या आप चूज करेंगे, क्योंकि इफ यू वॉन्ट टू फाइंड द मिनिमम वैल्यू तो यू विल हैव टू स्टार्ट विद सम अप्रोक्सीमेट वैल्यू. उस वैल्यू से हम क्या करेंगे, फिर मेथड में अप्लाई करेंगे और वी विल मूव टुवार्ड्स द ऑब्जेक्टिव वैल्यू, ऑप्टिमम वैल्यू है ना. जैसे न्यूमेरिकल एनालिसिस में करते थे कि अगर आपको रूट निकालना होता था तो एक वैल्यू हमने स्टार्ट करा और फिर उसके बाद डिफरेंट मेथड्स लगा के रूट तक पहुँचते थे ना. बाइसेक्शन मेथड्स था आपके, न्यूटन मेथड था, सेकेंड मेथड थे, ये सब न्यूमेरिकल एनालिसिस के मेथड थे. तो इट इज सेम ऑफ द वे. तो आई विल टेक अ पॉइंट, या ये पॉइंट आपको गिवन होगा प्रॉब्लम में, चूज एक्स नॉट बिलोंग्स टू आर एन एंड टॉलरेंस एप्साइला ग्रेटर देन जीरो. टॉलरेंस का मतलब क्या है, ये आपकी एरर है कि कितनी एरर हम ले सकते हैं, कि इतनी है ना. आई विल टेक कि टॉलरेंस शुड बी दिस, एप्साइला कुछ नंबर, कोई स्मॉल क्वांटिटी होगी कि इससे ज्यादा एरर नहीं आना चाहिए. तो वैन आई विल चूज सम पॉइंट आई विल सी के एरर कितना आ रहा है इस पॉइंट पर. अगर एरर आपका इस एप्साइला से लेस है तब तो ठीक है, अगर इससे ज़्यादा है तो इसका मतलब वी नीड सम मोर इटरेशंस. तो टॉलरेंस आपको दिया हुआ, टॉलरेंस का मतलब क्या है कि योर अप्रोक्सीमेट एरर है ना, एरर बाउंड जो होगा आपका, एरर कितनी होनी चाहिए एप्साइला सम स्मॉलर क्वान्टिटी. तो दीज टू थिंग्स विल बी गिविन टू यू, स्टार्ट विद द पॉइंट विद दिस टॉलरेंस. सेट k इज इक्वल टू जीरो,
के हमने जीरो सेट करा, स्टेप टू आई विल फाइंड ग्रेडियंट डेल एफ एक्स के। अब हम ग्रेडियंट निकालेंगे, है ना, अगर के जीरो है तो डेल एफ एक्स जीरो मीन्स जो आपका पॉइंट है उस पॉइंट पे आई विल फाइंड द ग्रेडियंट ऑफ द फंक्शन। ग्रेडियंट निकालना आपको आता है, ग्रेडियंट क्या होता है, व्हाट इज ग्रेडियंट, यू नो ग्रेडियंट क्या है, अगर फंक्शन टू वेरिएबल का है तो क्या होता है, डेल एफ ओवर डेल एक्स आई प्लस डेल एफ ओवर डेल वाई जे, ये तो होता है ग्रेडियंट, है ना। थ्री वेरिएबल में डेल एफ ओवर डेल जेड हो जाएगा। और डायरेक्शन के लिए क्या करते हैं, डायरेक्शन क्या होता है, डेल एफ ओवर मॉड डेल एफ, ये डायरेक्शन हो जाती है। तो हमें ग्रेडियंट निकालना है क्योंकि आई वांट माइनस डेल एफ, सो आई विल कंप्यूट डेल एफ एक्स के। जब एक पॉइंट रख देंगे आपको तो ये जो वैल्यूज है कुछ स्केलर्स आ जाएंगे, सम लाइक टू वाई प्लस थ्री जे, तो डायरेक्शन के लिए इसके मॉड से डिवाइड कर दोगे तो डायरेक्शन दे देगा आपको। तो आई विल कंप्यूट डेल एफ एक्स के, k इज जीरो फिर k इज वन एंड सो ऑन, एंड आई विल फाइंड डायरेक्शन आल्सो। तो डेल एफ एक्स के तो ग्रेडियंट है, और डायरेक्शन कौन सी निकाल ली मैंने, एज आई टोल्ड यू आई विल टेक, अगर मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम है तो आई विल मूव इन द नेगेटिव डायरेक्शन, तो डी के को मैं डायरेक्शन से शो कर रहा हूँ, डी के मीन्स डायरेक्शन, तो डायरेक्शन क्या होगा, माइनस डेल एफ एक्स के, ओके माइनस डेल एफ एक्स के आई विल फाइंड, दिस इज योर डी के। ये स्टेप टू हो गया, देन स्टेप थ्री द लास्ट स्टेप, इवेल्यूएट एक्स के प्लस वन इज इक्वल टू एक्स के प्लस एल्फा के बार डी के। ये एक्स के प्लस ये व्हाट इज दिस, दिस इज योर नेक्स्ट पॉइंट, क्योंकि इट इज एन आइटरेटिव मेथड, तो नेक्स्ट पॉइंट फाइंड करने के लिए क्या होगा, जैसे आपने के जीरो रखा तो एक्स वन, के वन लिया तो एक्स टू, तो जो नेक्स्ट पॉइंट होगा वो क्या होगा, दैट विल बी, अगर के आपने जीरो लिया तो एक्स वन विल बी एक्स नॉट प्लस एल्फा के बार डी नॉट, तो एक्स नॉट इज द इनिशियल पॉइंट, डी के इज द डायरेक्शन, एंड वॉट इज दिस एल्फा का के बार, वेयर दिस एल्फा के बार इट इज पॉजिटिव नंबर एंड इज चूजन such that h of alpha k bar is equal to minimum of alpha k greater than equal to 0 h of alpha k where h of alpha k is f of x k plus alpha k and d k. The alpha k bar, how I will choose? I will find the minimum value of this h alpha k. H alpha k क्या है? जो आपका function है जिसकी हमें minimum value निकालनी है, उस function में मैं इस point को रख दूंगा, इस point को एक्स के प्लस एल्फा के डी के। जब आप इस पॉइंट को रख देंगे उसमें तो व्हाट विल हैपन, ये एल्फा के और डी के ये तो स्केलर्स हैं, ये एक एल्फा के फंक्शन बन जाएगा आपके पास सिंगल वेरिएबल। इसकी मिनिमम वैल्यू हम निकालेंगे सिंगल वेरिएबल फंक्शन की बाय और फॉर्मेट्स थ्योरम, जो डी एल्फा के बाई डी डी वाई ओवर डी एल्फा के जीरो करके, उसकी जो मिनिमम वैल्यू जो पॉइंट आपको मिनिमम वैल्यू देगा वो एल्फा के होगा, उसको हम यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है। ये मैं प्रॉब्लम में भी एक्सप्लेन करूंगा आपको। तो दिस अल्फा के विल कम थ्रू दिस प्रोसेस मिनिमम ऑफ दिस वेयर एच अल्फा के इज दिस। नाउ जो अल्फा के बार आया उसको आप यहाँ पुट करेंगे एक्स के प्लस वन बार में, तो इससे आपके पास एक्स के प्लस वन की वैल्यू मिल जाएगी, न्यू पॉइंट की वैल्यू। नाउ आई विल चेक व्हाट इज द टॉलरेंस, नाउ स्टॉप आइट्रेशन when norm of del f xk
लेस देन एप्सिलॉन। तो ये जो आपके पास पॉइंट निकल कर आ रहा है एक्स के, है ना, हर पॉइंट पर मैं इसका नॉर्म चेक करूंगा, और जो नॉर्म अगर इस एप्सिलॉन से लेस आ गया गिवन एप्सिलॉन से, सो आई विल स्टॉप हियर। और अगर लेस नहीं आया, मान लीजिए आपके पास एप्सिलॉन है 0.5 और इट इज कमिंग 0.7, तो अगेन आई विल मूव। तो क्या होगा, इस एक्स के को फिर आई विल पुट हियर एंड आई विल फाइंड एक्स के प्लस वन बाई दिस प्रोसेस, फिर एक न्यू पॉइंट आएगा, फिर चेक करेंगे। तो दिस इज द एल्गोरिथम हाउ टू फाइंड दिस पॉइंट ऑफ ऑप्टिमा, है ना, अनलेस अंटिल यू आर गेटिंग ग्रेडियंट ऑफ एफ एक्स के लेस देन एप्सिलॉन। जिस पॉइंट पर लेस आ गया वहीं पर हम रुक जाएंगे। तो यहां जहां रुकेंगे इन दैट केस दिस पॉइंट विल बी द सॉल्यूशन सेट, इन दैट केस एक्स के बिकम्स अ पॉइंट ऑफ द सॉल्यूशन, अ पॉइंट ऑफ द सॉल्यूशन सेट, एंड देयरफॉर इफ एफ इज कॉन्वेक्स फंक्शन, अगर एफ कॉन्वेक्स फंक्शन है देन इट बिकम्स एन ऑप्टिमल सॉल्यूशन टू द गिवन प्रॉब्लम, एन ऑप्टिमल सॉल्यूशन टू द गिवन प्रॉब्लम। तो कॉन्वेक्स फंक्शन की प्रॉपर्टी होती है कि अगर कोई फंक्शन आपका कॉन्वेक्स है तो कॉन्वेक्स का ग्राफ ऐसे आएगा। तो कॉन्वेक्स से प्रॉपर्टी होती है कि अ पॉइंट ऑफ लोकल मिनिमा इज अ पॉइंट ऑफ ग्लोबल मिनिमा, इट इज द प्रॉपर्टी ऑफ अ कॉन्वेक्स फंक्शन, दैट्स व्हाई दीज कॉन्वेक्स फंक्शंस आर इंपॉर्टेंट। अगर आपको ये पता चल जाए कि योर फंक्शन इज कॉन्वेक्स, तो व्हाट इज द रिजल्ट, लोकल मिनिमा इज आल्सो ग्लोबल मिनिमा, क्योंकि कॉन्वेक्स फंक्शन में वर्टेक्स आपके पास जो आएगा डाउनवर्ड एक ही बार आएगी ये। तो अगर हमारे पास फंक्शन कॉन्वेक्स है और आपको एक पॉइंट मिल गया विच इज गिविंग यू मिनिमम वैल्यू, तो वो आपके पास क्या हो जाएगा, बेसिकली फंक्शन की ऑप्टिमम वैल्यू हो जाएगी, बिकॉज दैट विल बी द स्मॉलेस्ट वैल्यू। तो अगर हमें मालूम है फंक्शन कॉन्वेक्स है, हम कॉन्वेक्स फंक्शन ही कंसिडर करते हैं इसको, तो उस केस में जो पॉइंट निकालेंगे वही आपके पास ऑप्टिमम वैल्यू दे देंगे। ओके, इट क्लियर, प्रॉब्लम लेते हैं चलिए। अच्छा, इसका ज्योमेट्रिक इंटरप्रिटेशन अगर आप देखें, ज्योमेट्रिक इंटरप्रिटेशन यू कैन सी हियर कि ज्योमेट्रिकली वी आर मूविंग इन द डायरेक्शन ऑफ ग्रेडियंट, नेगेटिव ग्रेडियंट, तो इसका ग्राफ होगा, अगर आप ग्राफ देखेंगे यू विल टेक लाइक दिस। तो इस पॉइंट पे अगर आपके पास डेल एफ इधर होता है तो माइनस डेल एफ किधर आएगा, सपोज एट दिस पॉइंट दिस इज योर माइनस डेल एफ, तो इफ इट इज माइनस डेल एफ, तो यहाँ पर मैं इसको सॉल्यूशन सेट बना रहा हूँ इस तरीके से, तो यहाँ पर जो अगला आएगा पॉइंट वो इस तरीके से आएगा, इट इज योर माइनस डेल एफ फॉर दिस सॉल्यूशन, दिस इज योर माइनस डेल एफ फॉर दिस पॉइंट। तो ये पॉइंट्स आपके मूव हो रहे हैं, एट दिस इज एट अ पॉइंट सपोज एक्स के, इट इज माइनस, इट इज योर एक्स के प्लस वन, तो ये जो माइनस डेल एफ होगा ये इस कर्व का टेंजेंट होगा, इन दिस वे यू विल बी मूविंग लाइक दिस। अब यहाँ पर जो इसका डेल एफ आएगा इसकी डायरेक्शन जो होगी वो इसके टेंजेंट होगी, तो यू आर मूविंग इन दिस डायरेक्शन एंड टुवार्ड्स द पॉइंट सॉल्यूशन। सो लेट अस टेक वन प्रॉब्लम, मिनिमाइज एफ ऑफ एक्स वन एक्स टू दिस इक्वल टू एक्स वन माइनस एक्स टू प्लस टू एक्स वन स्क्वायर प्लस टू एक्स वन एक्स टू प्लस एक्स टू स्क्वायर बाय द ग्रेडियंट मैटर। प्रॉब्लम में ही आपको मैटर और क्लियर हो जाएगा, स्टार्टिंग फ्रॉम सपोज इनिशियल पॉइंट एक्स जीरो जो था, या उसको मैं एक्स जीरो या यहाँ पर एक्स वन कह दूँ, एक्स वन आपको इनिशियल पॉइंट की भी नहीं, ठीक है, एक्स जीरो या एक्स वन लिख दें तो हमें नंबर ही नहीं, स्टार्टिंग विद जीरो जीरो
and they are saying take tolerance epsilon is equal to 0.1. This is the tolerance, 0.1. Okay. So here it is a problem. I want to find the minimum value of this function. ठीक है, by is gradient method. देखो वैसे तो आपके पास अगर ये minimum value आपको check करना हो तो ये function given है. अगर आपको याद हो function two variables के लिए हमने वहां पर एक test किया था आपका, याद है जो हमने लिखा था, क्या कराता है वो आपका test for derivative f11 f22 minus f12 square, उससे सॉल्व करके अगर आप निकालेंगे यू विल गेट द मिनिमम पॉइंट, है ना, जो एडवांस कैलकुलेशन पढ़ाया जाता है. क्या करेंगे इसके स्टेशनरी पॉइंट निकालते थे आप, fx is equal to fy is equal to 0 रख के फिर आप सॉल्व करते थे fxx fyy minus fxy square, है ना. इफ इट इज लेस देन 0 तो अगर fxx लेस देन 0 है तो मैक्सिमा, ग्रेटर देन 0 है तो मिनिमा, और अगर इक्वल टू 0 है तो टेस्ट फेल्स, है ना. इस तरीके से कर सकते हैं. वहां पर भी आपके पास अनकॉन्स्टेंट प्रॉब्लम ही होती थी, याद है सर. fxx fyy minus fxy होल स्क्वायर ग्रेटर देन 0, लेस देन में सैडल आ जाएगा. ओके, ग्रेटर देन होता था, ठीक है, थैंक यू फॉर करेक्टिंग, थोड़ा सा भूल गया, ग्रेटर देन 0 होता था, ठीक है ना. तो इसको हम इससे चेक कर सकते हैं अगर आप चाहें, क्योंकि वहां पर भी अनकॉन्स्टेंट प्रॉब्लम ही होती थी. लेटर योर सॉल्यूशन यू कैन चेक, लेकिन आई वांट टू फाइंड बाय द ग्रेडियंट मेथड. इस प्रॉब्लम को ग्रेडियंट मेथड से सॉल्व करना है मुझे. तो फर्स्ट स्टेप वाज कि आई हैव टू फाइंड, फर्स्टली फर्स्ट स्टेप इज कि आई हैव टू फाइंड स्टेप टू. स्टेप वन तो आपको गिवन है, ग्रेडियंट निकालते हैं इसका. व्हाट इज डेल एफ, तो आई विल फाइंड डेल एफ. तो डेल एफ ग्रेडियंट क्या होता है आपका, करो जरा, क्या था, डेल एफ ओवर डेल एक्स आई प्लस डेल एफ ओवर डेल वाई जे, है ना, बताओ जरा यार जल्दी से. देखिए इसमें क्या हुआ है, इसको वेक्टर क्वांटिटी को इस बुक में नोटेशन में उन्होंने क्या लिखा है, इसको इस नोटेशन को चलो पहले इसकी वैल्यू लिख देते हैं. अच्छा, 1 प्लस 4 4x1 और प्लस प्लस 2x2 प्लस 2x, यस आई एंड प्लस डेल एफ ओवर डेल वाई माइनस 1 प्लस 2x1 प्लस 2x1 प्लस 2x2 प्लस 2x2, ठीक है. तो इसको दे आर, वी कैन राइट इन कॉलम फॉर्म, इसे मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, देखिए क्योंकि ये वेक्टर्स हैं आई जे, है ना, तो आई कैन राइट इन दिस फॉर्म ऑल्सो, जस्ट अ नोटेशन. इसे मैं मैट्रिक्स फॉर्म में ऐसे लिख सकता हूँ, माइनस 1 प्लस 2x1 प्लस 2x2, ठीक है, ये सेम थिंग है. जब आप इसे लिखेंगे तो दिस इज आई प्लस जे, समटाइम्स दे कैन राइट इन कॉलम फॉर्म. तो इस बुक में नोटेशन उन्होंने ऐसे लिखी है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस कैलकुलेशन जब हम करेंगे ना, एडिंग कर रहे हैं तो थोड़ा सा इजी हो जाएगा इसलिए. तो इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ, इसके वाला अंडरस्टूड है, दिस इज द कोएफिशिएंट ऑफ आई, दिस इज द कोएफिशिएंट ऑफ जे. तो डेल एफ में मैंने इन्हें इस फॉर्म में लिख दिया है, जब आप ओपन करेंगे तो ऐसे ही लिखेंगे. ओके, जस्ट द नोटेशन. अगर ये तीन वैक्टर होते तो थर्ड कॉलम और आ जाता, क्योंकि ये क्या है आपके पास, इसका मतलब क्या है, वन रो है और वही वन कॉलम है और टू रोज है ना, तो 2×1 है ये, इसे ऐसे लिख सकते हैं आप, जस्ट अ नोटेशन. नाउ आई वांट टू फाइंड आइट्रेशन वन. अब आइट्रेशन वन स्टार्ट करते हैं. तो आइट्रेशन वन में व्हाट आई नीड, देखो आइट्रेशन वन में आपको चाहिए d1 चाहिए और डेल एफ एक्स वन, उसे मैं यहां रखना है क्योंकि, तो आई विल फाइंड d1. तो d1 का मतलब क्या था, d1 था माइनस डेल एफ एक्स वन, है ना, पॉइंट पर एक्स वन क्या है, 0 0. तो जब आप पॉइंट रखेंगे तो माइनस डेल एफ तो आ गया आपके पास, पुट द पॉइंट, तो एक्स वन मीन्स व्हाट, 0 0. तो जब 0 0 रखा तो क्या आएगा यहाँ पे, 1 1 माइनस 1, और यू कैन से -1 1. तो ये तो d1 आ गया. नाउ आई विल फाइंड माई सेकेंड पॉइंट x2. तो x2 की वैल्यू क्या थी, x2 की वैल्यू ये है, देखिए xk+1 इज xk+α k, ठीक है. तो यहाँ आपने जब k की जगह 1 रखा तो x2 इज इक्वल टू x1+α1 bar d1. सो x2 इज इक्वल टू x1+α1 bar d1. इसको अगर हम सॉल्व कर लें तो x1 इज 0 0, तो मैं इसे ऐसे ही कॉलम में लिख रहा हूँ, यहाँ इसलिए कॉलम में दिया था, 0 0 प्लस
अल्फा वन बार डी वन इज माइनस वन वन, इसको आप ऐड कर सकते हैं इजीली। देखो यहाँ कैलकुलेशन इजी हो गई, अगर आप आई जे में लिखते तो थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता कि आई के कोएफिशिएंट कलेक्ट करें, यहाँ डायरेक्ट लिख सकता हूँ जीरो प्लस माइनस अल्फा वन बार, सो माइनस अल्फा वन बार एंड जीरो प्लस अल्फा वन बार। तो एक्स टू जो पॉइंट होगा वो ये होगा, आई नीड अल्फा वन बार, वॉट इज द बार, बार कैसे निकालेंगे, क्या बताया था, इस पॉइंट को हम यहाँ रखेंगे एफ के अंदर और इसकी मिनिमम वैल्यू निकाल दिया, ठीक है। तो क्या करेंगे, ये जो पॉइंट आया है इसे हम रखेंगे एफ एक्स में, देखिए। सो टू फाइंड अल्फा वन बार व्हाट वी विल फाइंड, वी मिनिमाइज एच ऑफ अल्फा वन इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स वन प्लस अल्फा वन डी वन, है ना। इस फंक्शन को हमने एच अल्फा वन माना है, ये तो लिखा था एच एक्स के, ये था देखिए, दिस इज योर एच, न्यू एच फंक्शन है, किस ये किस में बन जाएगा, अल्फा में। तो नाउ दिस इज द फंक्शन अल्फा वन डी वन, तो इसको जब आप रखेंगे तो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस, इसकी वैल्यू क्या थी, ये तो अभी निकाल ली हमने, माइनस अल्फा वन बार, तो इट इज द वैल्यू ऑफ माइनस अल्फा वन एंड अल्फा वन, यही तो वैल्यू है। इसको जब सॉल्व करके निकालेंगे तो जो मिनिमम पॉइंट आएगा दैट विल बी योर बार, है ना। इसकी वैल्यू क्या है, दिस इज द वैल्यू ऑफ दिस, ये आपका फर्स्ट वेरिएबल है, ये सेकंड वेरिएबल है, लेकिन बार जो है वो मिनिमम वैल्यू है, तो यहाँ पर मैंने अभी बार नहीं, यहाँ पर हमने अल्फा वन लिखा है, इसकी जो मिनिमम वैल्यू निकल जाएगी वो बार होगा। इसे उठा के रख दे हम वेयर इन द पॉलीनोमियल, जब आप पॉलीनोमियल में रखेंगे तो क्या आएगा, रखिए जरा पॉलीनोमियल में, पॉलीनोमियल में यहाँ रखना है हमें, देखिए एक्स वन एक्स टू के प्लेस पे, तो एक्स वन के प्लेस पर है अल्फा वन एंड एक्स टू के प्लेस पर एक्स वन इज माइनस अल्फा वन एंड एक्स टू इज अल्फा वन। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि सब अल्फा वन में ही आ रहा होगा, तो कट आफ्टर सॉल्विंग यू विल बी गेटिंग अल्फा वन स्क्वायर माइनस टू अल्फा वन, ये आ जाएगा। ओके इस वैल्यू को हमने कहाँ रख दिया, इस पॉलीनोमियल में, जो आपके पास पॉलीनोमियल थी एफ एक्स वन एक्स टू इज इक्वल टू एक्स वन माइनस एक्स टू प्लस टू एक्स वन स्क्वायर प्लस टू एक्स वन एक्स टू प्लस एक्स टू स्क्वायर, इसमें हमने क्या करा है, एफ माइनस अल्फा वन कॉमा अल्फा वन, ये रख दिया। तो जब आप रखेंगे तो क्या आएगा, देखिए माइनस अल्फा वन प्लस टू अल्फा वन स्क्वायर, और दिस विल बिकम माइनस टू अल्फा वन स्क्वायर एंड प्लस अल्फा वन स्क्वायर। तो क्या बच रहा है, देखिए जरा, ये तो हो गया माइनस टू अल्फा वन स्क्वायर से एक के कैंसिल हो गया, तो ये बचा ना। अब इसकी जो मिनिमम वैल्यू, इसको मिनिमम कैसे करते हैं, यू नो नाउ इट इज अ फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल, तो बाय द फॉर्मेट्स थ्योरम यू विल हैव टू फाइंड डी ऑफ एच अल्फा वन अपॉन डी ऑफ अल्फा वन इज इक्वल टू जीरो, ये स्टेशनरी पॉइंट देगा आपको। तो क्या आएगा, टू अल्फा वन माइनस टू इज इक्वल टू जीरो, तो अल्फा वन इज इक्वल टू वन, यहाँ पर एक ही पॉइंट आया, ये पॉइंट आपका मिनिमम पॉइंट होगा, आप चेक कर सकते हैं, जब डी टू करेंगे तो पॉजिटिव आ जाएगा लेस देन जीरो, तो दिस इज द सिंगल पॉइंट। तो यही आपके पास जो अल्फा वन बार था मिनिमम ऑफ दिस, यही वैल्यू मिनिमम हो गई, तो यही बार हो गया, है ना। सो दैट इज योर पॉइंट, सो एक्स टू इज हाउ मच, एक्स टू क्या था, न्यू पॉइंट माइनस अल्फा वन बार अल्फा वन, तो इट इज हाउ मच माइनस वन एंड वन, इज इट क्लियर। नाउ आई विल चेक व्हाट इज ग्रेडियंट एट दैट पॉइंट, इस पॉइंट पर ग्रेडियंट कितना है, तो यहां पर हम अगर वैल्यू पुट करें वन माइनस फोर प्लस टू एंड माइनस वन माइनस टू प्लस टू, सो इट इज कमिंग माइनस वन कॉमा वन। अब इसका अगर मैं नॉर्म निकालूं, तो इट्स नॉर्म इज कमिंग, इसका